बस इतने आराम ना फेरी एक चक्कर और आएगा चक्कर खोल दे सही। वैसे ये छोटी गरारी कसी हुई है टुटी भी हुए दंदे है ना किहड़े ये छोटी गरारी दे कितने दिन टुटे इतों वो थोड़ी थोड़ी कसी हाथ ना देंगे हथ दे चल मैं तेरे थोड़ा मैं क्या चेक करने लगे कितने मैं तो ਉਹੀ ਤੇ ਆ ਵੀ आवाज ਸਕਦੇ रही थी गुड्डू ने सुन ली